लोगों के मन में ये सवाल उठ रहा है कि टनल में फंसे मजदूर सुरक्षित हैं भी या नहीं। अब आपको एक ऑडियो सुनवाते हैं। ये उस मजदूर और उसके भाई के बीच की बातचीत है जो अंदर सुरंग में फंसा हुआ है। सुनिए। अभी कैसा हो? सब ठीक है, घर से बात हुआ, सब ठीक है। हाँ, घर से बात हुआ, घर वाला भी सब ठीक है। मैं यहाँ हूँ, बोला हूँ कि बातचीत हो रहा है, वो सब ठीक है। वातावरण कैसा है? वातावरण ठीक है, तो बीच बीच में बात करते रहना, ठीक है। बातचीत हर मिनट में हो रहा है। और वातावरण वहाँ का कैसा है? अभी सब ठीक है, ऑक्सीजन सब मिल रहा है, खाना वाना सब ठीक मिल रहा है। खाना उना सब सही मिल रहा है तो? हाँ, सब सही मिल रहा है। सुबोध कैसा है? और उसका भाई है सुबोध भी ठीक है, हाँ? सुबोध भी ठीक है। उनका भाई आया हुआ है, वो बात करेगा, बात कर लो। थोड़ा उनको बुला दो। हेलो, सुबोध को बुलाओ। पापा ये काम लगाए। हाँ शेरू, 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 हेलो शेरू, मैं आ गया हूँ बाबू, ठीक है। सब काम हो रहा है, मैं यहाँ पे सब चीज फटाक से चल रहा है। शेरू ठीक से रहना, दिक्कत तो नहीं है शेरू? अरे हवा हवा तो अंदर ठीक है ना?